लगातार 25 विषम संख्याओं का योग क्या होगा। आप अगर 25 का स्क्वायर करोगे, इसकी एक ट्रिक है फ्रेंड्स, यानी ऐसा क्वेश्चन आया तो बस इसका स्क्वायर कर देना, आपको आंसर मिल जाएगा। तो इसका आंसर होगा 625। दूसरा क्वेश्चन है लगातार 30 विषम संख्याओं का योग क्या होगा। तो इसका आंसर है 900, यानी 30 का स्क्वायर 900। ये ट्रिक अच्छी लगी होंगी फ्रेंड्स, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।